हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र सिंह। आप देख रहे हैं इसमें टेक्निकल इलाहाबादी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप टिकटॉक या यूट्यूब वीडियो शूट करते हैं तो उसको कैसे शूट करना है और क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप ऐसे हाथ से वीडियो को शूट करते हैं तो थोड़ा वीडियो शेकी हो सकता है, हिलता है। इसके लिए आपको छोटा सा प्राइस है जो कि एक गोरिल्ला ट्राइपॉड छोटा स्मॉल आज मैंने परचेज किया है। इसी की वीडियो आपको दिखाऊंगा और इसमें बताऊंगा कि आपको वीडियो कैसे शूट करना है ताकि आपकी वीडियो जो शेक करती है ऐसे नहीं करेगी। तो सबसे पहले टिप्स है, अगर आप वीडियो शूट करते हैं, अगर आपके पास अच्छा सा एंड्रॉयड मोबाइल है तो आप अच्छा खासा यूट्यूबर या फिर आप टिकटॉक वीडियो शूट कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहली टिप्स है, अगर आप वीडियो की क्वालिटी अच्छी चाहते हैं, अगर शेकी ना हो, तो आप एक गोरिल्ला ट्राइपॉड यूज कर लीजिए, खरीद लीजिए। तो हमने यहाँ पर लिया, ये देख सकते हैं, हमने अभी परचेज किया है गोरिल्ला ट्राइपॉड जो कि स्मॉल है। हमने इसे लिया है फ्लिपकार्ट से। ये हमको पड़ा है 645 रुपये का। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके हमारे चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए यहीं से शुरू करते हैं। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप इसे लोकल मार्केट से भी खरीदना चाहते हैं तो ले सकते हैं। अगर आप इसे लोकल मार्केट से लेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पर जो ऑनलाइन आता है सामान कुछ घटिया भी मिल जाता है किसी को। इसीलिए मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसे ऑनलाइन ही लें। अगर आपके मार्केट में लोकल में मिलता है तो आप वहाँ से इसे परचेज कर लीजिए। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि मैं भी जब भी वीडियो शूट करता था, थोड़ा जब आप मेरी बहुत सी वीडियो देखे होंगे, क्योंकि मैं भी वीडियो ऐसे ही बनाता था अभी तक, थोड़ा हाथ भी शेक होता था, हिलता था। तो मैंने इसे अभी लिया है अपने वीडियो शूट करने के लिए, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने एक दिन यूज किया इसको, इसीलिए अपने यूज करने के बाद ही आपको बता रहा हूँ कि ये कितना अच्छा है। यहाँ पर हमने इसे लिया फ्लिपकार्ट से, देख सकते हैं इसकी फ्लिपकार्ट की पैकिंग है ये। और उसके बाद हम यहाँ पे ओपन करते हैं तो सबसे पहले आपको ये देखिए हमारा गोरिल्ला पॉड है। कुछ इस तरह से इसकी पैकिंग आती है। यहाँ पर देख सकते हैं ये एक कार्टून है, इसे बाहर रखते हैं। और उसके बाद आपको ये देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह से इसका जो गोरिल्ला पॉड है वो मिल जाता है। जो इसकी क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है। अगर आप भी इस तरह से वीडियो शूट करते हैं, मेरी तरह एक यूट्यूबर या टिकटॉक वीडियो शूट करते हैं, तो आप इस तरह से इसे ले सकते हैं, एक छोटा सा स्मॉल। और ये है इसका माउंट करने के लिए, जो प्लग कह सकते हैं आप इसे, ये मोबाइल माउंट करने के लिए है, जो कि बहुत अच्छा। अगर आप इसे सिर्फ इसे लेंगे तो आपको 150 रुपये में मिल जाएगा, लेकिन आप इसे दोनों को लेंगे तो थोड़ा सस्ता पड़ेगा। तो यहाँ पर इसकी क्वालिटी आप देख सकते हैं कितना अच्छा है। ये देखिए, आप इसे किसी भी एंगल से आप रोटेट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। देखिए ये टूटने वाला नहीं है। आप इसे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। मैंने इसे फ्लिपकार्ट से लिया है। यहाँ पर इस तरीके से अपना मोबाइल को यहाँ पर माउंट करना है और इसे आप कहीं भी आप इस तरीके से रख सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी का ये ट्राइपॉड है, मैंने इसे लिया है। देखिए, जब भी आप वीडियो को शूट करें तो थोड़ा आप अपने फेस से ऊपर ही रखें मोबाइल को, कुछ इस तरीके से, इस एंगल पर, ताकि जो वीडियो की लाइट है वो थोड़ा आपके फेस पे अच्छी आएगी। अगर आप नीचे रखेंगे तो थोड़ा वीडियो की जो लाइट है वो थोड़ा डाउन हो जाती है। इस तरीके से आपको वीडियो को शूट करना है और थोड़ा दूर रखना है, ताकि आपका जो फेस है पूरा यहाँ तक की वीडियो को शूट करें और बैकग्राउंड भी अच्छा आएगा दूर तक का। इसीलिए आपको ये चीज़ आपको बहुत ख़ास बनाती है। ये देखिए इसका जो क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। और ये इसे आप निकाल भी सकते हैं और इसे इस तरीके से कुछ किधर भी आप घुमा करके इस तरीके से आप रख सकते हैं। ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आप इसे माउंट भी कर सकते हैं कहीं भी। आप इस तरीके से लगाने के बाद इसको किसी भी एंगल से आप मोड़ सकते हैं, ये टूटने वाला नहीं है। ये देख सकते हैं, जब भी वीडियो आप शूट करेंगे तो ये देखिए आपको इस तरीके से मोड़ करके आप अपनी वीडियो किसी भी एंगल पे आप इसको रोटेट करके वीडियो को शूट कर। अब भी मैं जब भी वीडियो बनाऊंगा वीडियो को तो इसी गोरिल्ला ट्राइपॉड से भी बनाऊंगा, ताकि वीडियो जो शेक करता है हमारा वो अच्छी क्वालिटी का बने और वीडियो की जो शेक करता है वो शेक नहीं करेगा। तो यही सब आज की वीडियो में बताया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके, चैनल पे अभी नया आया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप हमें फॉलो जरूर कर लीजिए। मिलेंगे नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।